मैं कल ही खेड के आई शेरू क्लासिक जिहड़ा एशिया का सब तो वड्डा शो हैगा ते मैं मैन फिजिक फिफ्थ आया जी। तकरीबन उत्थे सारी कंट्रीआं तो आए हुए सी खेडण ते मेरी फिफ्थ पोजिशन आई है। मेरी जिहड़ी कैटागरी सी उहदे च घट्टो घट 30 जाणे सीगे। सर मैनू 13 साल हो गए जी बॉडी बिल्डिंग करदिआं नूं। ਦੇ ਜਿਮ 'ਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਉਹ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਟ੍ਰੈਥ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਹੈ ਕੀ ਹੈ? ਸਰ ਦੇਖੋ ਜਿਮ ਜਾਣ ਨਾਲ ਲੱਗਣ ਨਾਲ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਫਿੱਟ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਪਰਿਵਾਰਕ ਹੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਜੂਝ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਮੈਡੀਸਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ ਕਈ ਵਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਹਾਂ ਕੋਈ ਸਟੀਰੋਇਡ ਜਾਂ ਡਰੱਗ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹ ਘਾ ਲਾ ਲਓ ਵੀ ਮਤਲਬ ਤੇਲ ਪਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗ 'ਤੇ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੜਾਵਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਰ ਕਰਨ ਦਾ। ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਖੁਰਾਕ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਟੋਟਲ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਖਰਚੇ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਚਲੋ ਪਰਸਨਲ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਖਰਚਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ? ਸਰ ਖਰਚਾ ਦਾ ਲਾ ਲਓ ਵੀ ਲੱਖਾਂ 'ਚ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਅਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲਾ ਲਓ ਵੀ 20-25 ਲੱਖ ਮੈਂ 13 ਸਾਲ 'ਚ ਲਾਤਾ ਹੋਣਾ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ 'ਤੇ। ਨੈਕਸਟ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅਕਸਰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਆ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਵੱਲ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੁਛ ਐਸੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਐਸੀ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਵਾਂਗੇ, ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਅਜੀਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਅ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਭਾਅ ਜੀ। ਭਾਅ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨ ਫਲਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਲੜ ਕੇ ਆਏ ਅਤੇ 5ਵਾਂ ਰੈਂਕ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਭਾਅ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ। ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਖੇਡ ਕੇ ਆਈ ਸ਼ੇਰੂ ਕਲਾਸਿਕ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਮੈਨ ਫਿਜ਼ੀਕ ਵਿੱਚ ਫਿਫਥ ਆਇਆ ਜੀ। ਤਕਰੀਬਨ ਉੱਥੇ ਸਾਰੀ ਕੰਟਰੀਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਖੇਡਣ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਫਿਫਥ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 30 ਜਾਣੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਟੋਟਲ ਓਵਰ ਆਲ 150 ਐਥਲੀਟ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਜੀ ਉੱਥੇ। ਭਾਅ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਸਾਡਾ ਇਹੀ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੋਡੀ ਬਣੀ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲਿਆ? ਸਰ ਮੈਨੂੰ 13 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਇਹ ਬੋਡੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ 13 ਸਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਗੇਮ 'ਚ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਜੀ। ਜੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਬੜੀ ਕੋਸਟਲੀ ਗੇਮ ਹੈ ਇਹ, ਉਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਸਰ ਕੋਸਟਲੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਆ ਜੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਹਿ ਦੂੰ ਤੇਰਾ 50,000 ਲੱਗੂਗਾ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੱਗੂਗਾ? ਕੋਸਟਲੀ ਸਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਮਿੱਠਾ ਪਾ ਲਓ ਹੈ ਨਾ ਉਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਪਰ ਇੱਕ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜੀ ਇਹ ਗੇਮ ਕੋਸਟਲੀ। ਹਾਂ ਹੈਗੀ ਆ ਪਰ ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਟਸ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਗੇਮ ਜੀ। ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਅਕਸਰ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੁੰਡੇ ਜਿੰਮ 'ਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਟੈਕ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਉਹ ਕੀ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਟ੍ਰੈਥ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਹੈ ਕੀ ਹੈ? ਸਰ ਦੇਖੋ ਜਿੰਮ ਜਾਣ ਨਾਲ ਲੱਗਣ ਨਾਲ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਫਿੱਟ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਪਰਿਵਾਰਕ ਹੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਜੂਝ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਮੈਡੀਸਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ ਕਈ ਵਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਹਾਂ ਕੋਈ ਸਟੀਰੋਇਡ ਜਾਂ ਡਰੱਗ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹ ਘਾ ਲਾ ਲਓ ਵੀ ਮਤਲਬ ਤੇਲ ਪਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗ 'ਤੇ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੜਾਵਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਰ ਕਰਨ ਦਾ। ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬਲੱਡ ਵਰਕ ਨਾ ਕਰਵਾਉਣੇ, ਇੰਟਰਨਲ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬਾਹਰਲੀ ਬੰਦਾ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੀਸ਼ੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਲੱਡ ਵਰਕ ਦੀ ਬਹੁਤ ਇਹ ਗੇਮ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂਗਾ। ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਹੈਲਦੀ ਇਨਸਾਈਡ ਫਿਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ ਜੀ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਲੜਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਲੜੇ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਫਸਟ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਖੇਡ ਕੇ? ਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੰਗਰੂਰ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਖੇਡਿਆ ਸੀ, ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਮਿਸਟਰ ਸੰਗਰੂਰ, ਫਿਰ ਮਿਸਟਰ ਜਲੰਧਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਮੈਡਲ ਆ ਪਏ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਲੈਵਲ 'ਤੇ, ਮੈਂ 2 ਵਾਰ ਖੇਡਿਆ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੋਚ ਹਾਇਰ ਕਰਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹ ਗੇਮ 'ਚ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਲੀਗ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੀ ਆਪਣਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੋਡੀ ਬਿਲਡਰ ਸੁਪਨਾ ਦਾ ਡ੍ਰੀਮ ਹੁੰਦਾ ਓਲੰਪੀਆ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜਾਊਗਾ, ਕੀ ਸਟੈਪ ਨੇ, ਕੀ ਲੈਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਕਿਵੇਂ ਖੇਡਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸਰ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਮੈਂ 2 ਵਾਰੀ NPC ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਵਿਨ ਕਰ ਸਕਿਆ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ, ਅਤੇ ਆਹ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸ਼ੋਅ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਜਾਣ ਦਾ ਉਹ ਸੀਗਾ ਗੋਲ ਸੀਗਾ ਪ੍ਰੋ ਕਾਰਡ ਦਾ ਸੀਗਾ,
जो प्रो कार्ड मैं हासिल कर लेंदा तो मैं अमेरिका जाके खेल सकदा जी, मतलब फ्री हो जूगा, फ्री ऑफ कॉस्ट मैं ऑल ओवर अपना वर्ल्ड खेल सकदा कोई भी कंट्री च। जे आपां गल करिए कि 13 साल हो गए तुहानूं मेहनत करदे आ, खुराक भी लगी होगी, जे आप टोटल मतलब कि एक खर्चे का लैके चलीए कि थोड़े चलो परसनल है वैसे जो असी पूछना चाहिए तो किन्ना खर्चा हो चुका? सर खर्चा तो ला लो भी लखां जी हो गया होना, तो हो जाता मतलब ला लो भी 20-25 लाख मैं 13 साल चलाता होना अपनी बॉडी से, जे मैं एक एवरेज ला के देखा भी हाँ इन्नी आह चीज़ इन्नी की लग गया। शौक है सर, शौक का कोई मुल नहीं, देखो किसी गड्डिया का होंगे कोई कोई घोड़ियाँ रखता कोई, देखो कि कुत्ते महंगे महंगे पाल रहा है, मैंने आपके शरीर ना प्यार है तो दू तो शरीर नहीं साथ देना सर इन दी एंड, जो थोड़ा यही वधिया है तुसी कुछ भी हासिल कर सकते हो, कॉन्फिडेंस फील करता बंदा जी। गल कर घर की गल करी जाए, घर की किसी जी सपोर्ट होंगी है, क्योंकि जो आप मंगे डाइट वास्ते पैसे तो अक्सर वेख्या जाता है कि मामी डैडी या कहें कि तू तो नवा ही स्यापे छेड़ती? नहीं सर, मैं ना शुरू तो अथलैटिक करता हूँ, वधिया सीगा मैनू खुराक घरों शुरू तो मिली हैगी, तो गल इदा भी घर मैं घरद ने सिर्फ एको गल कही है भी तू नशा तो दूर रहना, असी तेन कोई होर कमी नहीं छड़ा, तो नशा तो दूर रहना, तो कोई भी माँ बाप नहीं चाहूगा सूँ खुराक तो दूर रखना, भी साढ़ा पुत एक मतलब चंकी चीज़ ही कर रहा है भी अपने आपू सेहत बना चाहता है, तो घरद ने मैं सपोर्ट करी है जी भी उन्होंने मैं खाण पीन करनी कोई वो नहीं करेगा, तो मतलब भी तू हाँ चंकी चीज़ कर रहे हैं तो असं तेन तेरे नाल। कोई ना कोई हर एक प्लेयर का या हर एक सिंगर का कोई आइडल हों कि जिसनों देख के प्रभावित होता, तुम किनू देख के प्रभावित? सर हरेक बॉडी बिल्डर का आर्नोल्ड ही है जी, जिहड़ा हैगा आर्नोल्ड हो गया, सिलवेस्टर स्टैलोन, रैम्बो मूवीज़ वगैरह देखी जी मैं, उन्होंने रॉकी मूवी, मतलब घर घरद ने इंटरनेट बहुत जल्दी लवाता सीगा, तो मैं शुरू तो हॉलीवुड का फैन रहा, मतलब मैनू वो चीज़ा वधिया एक्शन मूवीज़ देखना, तो एक फिल्म आई सी आर्नोल्ड की अपना टर्मीनेटर बहुत मशहूर है सारे नूं पता होना, मैं उत्थों सर फिर बॉडी बिल्डिंग का मतलब भी मैं सोचा भी यार इदा का शरीर भी होंगे गा, मतलब वो मतलब ऐ नालों भी हाँ भी मैं यही करना बस। एक फैमिली की गल करी जाए कि एक सपोर्ट परसनली सपोर्ट होंगे जिमें अपने दोस्त होंगे ने या भाई भैन होंगे या मम्मी डैडी, थोनों सारा वो कि सपोर्ट रही कि नहीं तू अगे वधना ही वधना? शुरू सर मेरे पेरेंट्स ने करी मैनू सपोर्ट, उदू बाद सर मेरे वाइफ ने जिन्होंने मैनू हूँ सारी सपोर्ट की अगे तक उरे तक लैके आए ने जी, मेरे सिस्टर हो गए, मतलब सारे का योगदान है जी। हाँ जी, की मैसेज देना चाहेंगे? अक्सर आप वेख रहे कि जो अज का नौजवान वो नशे वाल तकदा जा रहा है या तकरीबन अज बाहर रुख करी जाते हैं, की उन्होंने मैसेज देना? सर मेरा मैसेज यही है भी ठीक है, सब तो पहला सर मैं कहूँ भी गवर्नमेंट न कुछ करना चाहिए ना लोगों, बेरोज़गारी बहुत हो चुकी हैगी, तो दूजे ही लोगों का माइंड वीक है अजक, थोड़ा थोड़े से स्ट्रैस आ गया या कोई भी मुसीबत आ जाती है ना, अगला कोई इदा चीज़ भालता नशे कहीं जाता भी मैं नहीं इनू झेल नहीं सकता, जिम ना ना सर थोड़ा माइंड स्ट्रोंग होगा, ठीक है इदा की चीज़ है भी थोड़ा माइंड स्ट्रोंग करते वधिया फील करते हो, जो तुम अपने शरीर में देखोगे शीशे सोहना बनता देखोगे तो ऑटोमैटिकली चीज़ों तो दूर रहोगे। नंबर टू मैं आपके वालों एक मैसेज देना चाहना भी जोड़े नवे मुंडे लगे ने शॉर्टकट करनी ना जान, स्टीरॉयड या सप्लीमेंट करनी ना जान, डाइट से फोकस करन, चंगा कोच लवो, ठीक है जी मैं भी देखे ने भी ट्रेनर ने जोड़े वो अनएजुकेटड ने, कोई जिम ओनर ने भी सस्ते च रख लेंगे ने, एक एजुकेटड तुम वधिया ट्रेनर रखो कोच रखो, पढ़िया लिखा मेरा आपका कोच है जी, वो उन्होंने अभी अगे कोच ने इंटरनेशनल, तो ये गेम है जी करनी है दा, एक जिमें आप कोई भी गेम करनी है ना आप जो पढ़न जाने ट्यूशन आप टीचर रखते ना एक बढ़िया टीचर मिल जाए सानू, उवें ये गेम है जी बढ़िया टीचर या कोच रखो अपना, नशे तो दूर रहो, मतलब फिटनेस लई तुसी जाओ बहुत वधिया चीज़ है जी। ये सन साढ़े ना अजीतपाल जी जिन्हों का आखना है कि नौजवानों को सीख दी है कि शॉर्टकट रस्ता कदम भी अच्छा नहीं होता, हुण गल करांगे इन्हां दी फैमिली नाल, तुहानूं दसना चाहांगे कि कल ही इह जे दिल्ली तो आए ने कॉम्पीटिशन तो बाद घर दे विच जिहड़ा एक खुशी का माहौल है, गल करांगे उन्हां दे घर देना नाल। अजीतपाल जी की माता जी भी मौजूद ने, सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी, पहले तो बहुत बहुत बधाइयां बेटे कॉम्पीटिशन जी, बहुत खुश हाँ मैं। की कहना चाहोगे जदों बच्चे दे प्राउड फील होया इन्ना सोहना के बच्चा खेड के आया, उस तो बाद घर दा माहौल कैसा? बहुत खुशी वाला, सानू यह लगा साडे बच्चे ने साडा नाम रोशन किया, बाकी यह दसवीं तो इनू यह शौक सी जिम का, एथलीट है शुरू तो सी, ये जदों नर्सरी च पढ़ता सी ना उदों तो फस्ट आउण लग्या सी एथलीट, ते GGS च पढ़ता सी उदों तो इनू सारे कहिंदे सी भी इहदी कंप्यूटर वर्गी रेस है, ये जिहड़ी भी गेम च गया कदे
फेल नहीं होया, फस्ट नंबर पर आता रहा। लौंग जंप चो फस्ट आता हूँ सी। एक बार इनू GGS स्कूल ए कंपीटीशन निकलाया नाम से, मैनू पता से मेरा बच्चा फस्ट आऊगा। जो मैं पता लग्या मैं सवेर में इन्हों के प्रिंसीपल को गई भी साढ़े बच्चे का तुम लौंग जंप नहीं लगवाया, इन्हें मैंने दस्या से लगवाया नहीं। वो कहें पिछे रह गया होगा, मैं हो ही नहीं सकता। कहें तुम चैलेंज दें, मैं दिनी हाँ। मैं चैलेंज करके लौंग जंप लवाया, जो कि इन्हें सब तो बड़ा मारिया फस्ट आया से। तो दसवीं तो इनू जिम जान का शौक से। साड़ी ये एक ही शर्त से भी नशे तो दूर रहना, तो बाकी तू आपकी गेम करे, नशे तो मेरा बच्चा दूर। सब तो व्डा मैनू आपके बच्चे तो यह प्राउड है, ये नशे तो दूर रहा। जो दूजे पास सुभा की गल कि अक्सर देखते हैं कि बच्चे शरारती होंगे, किन्नी शरारत बचपन च थोड़ी बहुत शरारत की होगी जी इन्हें, बाकी ये शौक ही थोड़े जे बल्ले भी हनुमान जी वाली गधा लै ली, पिस्तौल लै लिया, खेड लिया। तो पर शुरू तो ही यह बहुत वधिया सी, लड़ाका नहीं हैगा मेरा बच्चा। बाहर जा मैनू ना कई मैनू प्राउड उदो फील हुंदा जदों मैनू बाहर कोई किसी पता लगता भी ये मेरा बेटा है, फिर मैनू अगला कहिंदा भी वह थोड़ा बेटा है। भी इन्नी वधिया बॉडी वाले तो हवाई च ही उड़दे हुंदे ने, तो हरेक नू वीरे वीरे करके बोलता, इन्ना नाइस बच्चा थोड़ा। मैनू खुशी हुंदी है भी मेरे बच्चे की तारीफ हुंदी। जी जी, सानू साडे नाल जीतपाल जी माता जिन्होंने आखना है कि मैनू अपने बच्चे ते प्राउड है, उन्होंने सिस्टर भी मौजूद ने, क्या हरलीन कौर, क्या कहना चाहोगे? बस मैं बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रही हाँ। जिवें मम्मा ने बाकी तो दसता, एक्चुअली मेरे ते मेरे ब्रदर च ना 8 साल का फर्क हैगा, तो इदा कह लो जदों की मैं अपनी सुरत संभाली है ना, तो मेरे लिए आइडल मैन हैगा, परफेक्ट बंदा है मेरी लाइफ का। मेरे डैड हो गए, मतलब मेरी लाइफ जिन्हें भी मैन ने ना सारे परफेक्ट ने। तो मैं हमेशा इन्ना डाउन टू अर्थ देखे हैगा, तो जदों की मैं सुरत संभाली एक चीज़ देखी, जिम जिम तो घर, घर तो जिम, इन्ना डाउन टू अर्थ है, कदे कोई शिकायत नहीं आई। अजीतपाल वर्गा हसबैंड मिलिया। अक्सर आप देखते हैं कि जो ये टाइम नहीं देंगे उन्हें, देखते हैं कि घर लड़ाई होती है। बिल्कुल भी नहीं, लड़ाई तो चलो हर जगह है, वह तो पार्ट ऑफ लाइफ है, पर कितनी जल्दी तुसी रिबाउंस बैक, कितनी जल्दी तुसी उन्हें सॉल्व करते हो, यह मैटर करता है। खुशी खुशी तो बस यदा तो टिकाना ही नहीं, कोई खुशी बहुत ज़्यादा है, मतलब ऑलवेज यह जी कोई गल नहीं कि टाइम नहीं देंगे असी, हाँ असी हमेशा इकट्ठे हाँ, तो पूरा टाइम है, मतलब यह जी कोई गल। ये सन सा अजीतपाल की फैमिली जिन्हों का आखना है कि सानू अजीतपाल जी के प्राउड है, ना ही उन्होंने एक अजीतपाल जी ने एक अज के नौजवानों एक मैसेज दिता है कि जेडे शॉर्टकट रस्ता अपनाते हैं, तो जिम के आप अक्सर वेखते हैं कि अटैक के मरीज हो जाते, यह एक सुसाइड का रस्ता है। कि प्रैक्टिस मेन थोड़ी प्रैक्टिस होनी चाहिए, जिसके सिर पर अपनी आप मंजिल पा सकते हैं। सलूर तो रवि शर्मा, नैक्सट पंजाब।